कोई भी ट्रेन दिन में काफी स्लो चलती है, परंतु रात होते ही ऐसा लगता है कि ट्रेन के पीछे कोई भूत पड़ गया है। इसलिए लोगो पायलट फुल स्पीड में ट्रेन को चलाने लगता है। तो आखिरकार इसके पीछे रीजन क्या है? रात में इतना कम दिखाई देता है, इसके बावजूद भी ट्रेन को इतना फास्ट क्यों चलाया जाता है? देखिए, रात के समय ट्रेन की पटरी पे इंसान और जानवर का आना जाना कम हो जाता है और रात को ट्रेन की पटरी पे मेंटेनेंस का काम भी नहीं हो रहा होता है। दिन के मुकाबले रात के समय सिग्नल की विजिबिलिटी काफी ज्यादा होती है, जिससे काफी दूर से सिग्नल दिखाई देता है और ट्रेन की स्पीड कम करने की जरूरत नहीं पड़ती। रात को लोकल ट्रेन भी बंद हो जाती है, जिससे ट्रैफिक काफी कम हो जाता है।